ഒരു 400-500 ഉണ്ടാവില്ല. 400 400 വരാണ്ടോ? इकडे ओ 500 वाला चलता का तो नहीं है और नहीं है तो इसको पूछो ना वो और मेरा 500 वाला ब्रांच 100 वाला पता नहीं नहीं पता लगा അല്ല 2 വെക്കാം വേട്ടാ 500 പണം കൊണ്ട് കംപ്ലീറ്റ് കൊണ്ട് കെട്ടിയിട്ട് വന്നാ കുറച്ചുണ്ടാവും പൈസ ഫുള്ളായി കൊണ്ട് കൊടുത്തിട്ട് വന്നത് ചോദിച്ചാൽ ഒരു 400-500 കൊടുക്കണ്ടേ പിന്നെ എനിക്ക് ഇല്ലാന്ന് ഇല്ല ഇത്ര 4 ഞാൻ ബാക്കി കൊടുക്കണം 250 ഒന്നും കുഴപ്പമില്ല പക്കടോ हाँ ठीक है हाँ ठीक है भाई ഒന്ന് പറയാ ഞാൻ വണ്ടി വണ്ടി 150 भैया बोलो कितना वाला भाई ले ले कैसे टाइट हो रहा है नोक ഇത് എനിക്ക് ഇഷ്ടമായി ഇതൊരു പക്കാട്ടാണ് അതാണ് നോക്കണ്ട വേറെ കളറായാലും കുഴപ്പമൊന്നുമില്ല ഇത് മതി നിങ്ങളിതൊന്ന് വെച്ച് നോക്ക് നമുക്ക് ഇന്ന നിർബന്ധമില്ല നമുക്ക് നാളെ നോക്കണം അല്ലാതെ ആനക്കപ്പലൊന്നും നമ്മൾ ആഗ്രഹിക്കുന്ന ആളല്ലേ ओ भाई वो कितना वाला है 150 भैया 150 सेम पूरा सेम रेट अच्छा ഓക്കെ ചൂടുള്ള പറയില്ല അതിന് കുഴപ്പമില്ല എനിക്ക് ഇത്തിരി ലൂസുള്ള നല്ലത് അല്ലെങ്കിൽ ആൾക്കാർക്ക് കയ്യിൽ കളിക്കും മലയാളം ओ भैया और डिस्काउंट नहीं है क्या डिस्काउंट नहीं कम नहीं यार अभी पूरा डिस्काउंट होता मेरे डिस्काउंट करो यार अभी लास्ट टाइम है ना नहीं लास्ट टाइम फर्स्ट टाइम यार कपड़ा कटा तो नहीं जाएगा ना कलर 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 बहुत नहीं परफेक्ट तो भैया बोलो आप डिस्काउंट करना वो मैं बहुत ज़्यादा लेगा कितने पीस 5 पीस लेगा 5 पीस 5 पीस यार अच्छा वाला दो अच्छा वाला अच्छा वाला ये अच्छा वाला कलर तो नहीं जाएगा ना कलर नहीं तो बाद में जाएगा तो रिटर्न कर सकते हैं क्या वो बाद में कलर चेंज नो चेंज No change. रेगुलर बिजनेस ठीक है
अच्छा पीस कटा कुटाला नहीं अच्छा पीस हाँ वो फटा सटा नहीं नहीं पट्टा இருந்தா नेक्स्ट संडे रिटर्न एक्सचेंज ठीक है पट्टा இருந்தா हाँ कटा कुटाला नहीं अच्छा पीस ब्रांडेड शर्ट शोल्डर पक्का लॉन्ग टाइप कंचरा शोल्डर पक्का परफेक्ट साइज ये ज़्यादा नहीं परफेक्ट फिटिंग साइज तो कितना देगा हाँ कितना कितने पीस 5 पीस 5 पीस सेल्सन आ जाए सेल्सन 5 पीस है ना ये बड़ा आप चाहिए बरड यार भाई हाँ 550 लास्ट हाँ 550 नहीं देगा 650 अभी अगना पागला 650 650 अभी आप बाकी देगा हाँ बाकी बाकी और अभी 500 देगा नेक्स्ट 150 देगा हाँ अभी 500 देगा हाँ और नेक्स्ट संडे 150 हाँ होगा नेक्स्ट संडे तरना हाँ ठीक है यार इतना मतलब क्या है हाँ नेक्स्ट संडे 150 കൊണ്ട് തരണേ എനിക്ക് ठीक है परफेक्ट ആയിരിക്കണം नेक्स्ट संडे हाँ नेक्स्ट संडे 150 150 हाँ हाँ मास्क ഒരു यार हाँ क्या है मास्क ഒരു कोरोना ആളെ പത്ത കൊറോണ ഒന്നുമില്ല എനിക്ക് കൊറോണ ഇല്ല ഒനേ കൊറോണ ഉണ്ടാ फोन नंबर है हाँ फोन नंबर फोन नहीं यार आप फोन दो मास्क ഒരു तो मैं फोटो खींच करेगा हाँ फोटो खींच करेगा ഫോട്ടോ ഒന്നും വേണ്ട നീ മാസ്ക് ഊരിനാ മതി ഒന്നേ എനിക്ക് தெரிஞ்சாൽ മതി എന്നെ ഒന്നും തെരിയേണ്ട ആവശ്യമില്ല ठीक है हाँ ठीक है बराबर मालूम बराबर ओके मुझे पहचानना है अभी तो भाई रुको ये प्रैंक वीडियो पता है वो देखो कैमरा अभी कैमरा वीडियो ठीक है अच्छा अभी मतलब हाँ भाई रुको मैं इतना 5 पीस तो नहीं चाहिए 5 पीस तो नहीं चाहिए 1 पीस चाहिए मैं 1 पीस 150 हाँ तो पता था परफेक्ट ठीक है तो अभी वो ये प्रॉब्लम तो नहीं कैमरा वेंड्रा कैमरा पर चलो